नमस्कार दर्शकों, स्वतंत्रता दिवस के खास अभियान में आपको खर्राटों से भी मुक्ति मिलेगी। खर्राटे नींद के दौरान ऊपरी श्वसन पथ में वायु प्रवाह में रुकावट के कारण आते हैं। ये तब होता है जब नाक, मुंह या गले के शिथिल ऊतक कंपन करते हैं। ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया (OSA) का संकेत हो सकता है, जो एक गंभीर निद्रा विकार है। कमजोर एकाग्रता और याददाश्त की समस्याएं, उच्च रक्तचाप और हृदय रोग का बढ़ता जोखिम, साथ ही की नींद में खलल के कारण रिश्तों में समस्याएं, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया (OSA) का संभावित संकेत। संकेतित होम्योपैथिक दवाएं अमोनियम कार्बोनिकम, कैलकेरिया कार्बोनिकम हैं। देखने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब करना न भूलें।